साउथ अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में रविवार को तेज भूकंप के झटके महसूस किए गए। रिक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता 5.0 रही। एएफपी के रिपोर्ट्स के मुताबिक भूकंप का केंद्र जोहान्सबर्ग से 17 किलोमीटर दूर था, वहीं इसकी गहराई 10 किलोमीटर थी। ये साउथ अफ्रीका के समय के मुताबिक सुबह 2:30 बजे आया था। भूकंप के झटके सिर्फ जोहान्सबर्ग ही नहीं बल्कि आसपास के पूरे क्षेत्र में महसूस किए गए। इसकी वजह से कई घरों में दरारें भी आ गईं। हालांकि भूकंप से किसी बड़े नुकसान की फिलहाल कोई खबर नहीं है। भूकंप के झटकों से जुड़े कई वीडियो सोशल मीडिया पर छाए हुए हैं।